यहाँ पर एक छात्र प्रदर्शन कर रहे वहाँ पर हूँ और यहाँ से आपको तस्वीर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर क्या कहना चाहेंगे, बोलिए। आज बिहार में जो सेंट्रल लेवल का नीट पेपर जो लीक हो रहा है, आज बिहार में कोई ऐसा पेपर नहीं हुआ जिसका लीक नहीं हुआ है। हम लोग घर पर पहुंचे नहीं है कि पेपर लीक हो जाता है। ये जो शिक्षा मंत्री है, बड़ा इन लोग का सिस्टम चल रहा है करप्शन का। हजारों करोड़ों रुपए का घोटाला चल रहा है। मेहनत करने वालों को कुछ नहीं मिलेगा, सिर्फ पैसा वालों को मिलेगा। ये देखिए विद्यार्थियों को दर्द था और भी यहाँ क्या कहना चाहेंगे, बताइए। क्या कहना चाहेंगे, मतलब पेपर लीक को लेकर? सरकार बच्चा लोग इतना मेहनत से पढ़ता है, फिर भी नीट का पेपर लीक हो जा रहा है। ये गलत है कि नहीं गलत है? और एक बात और भी, लोग को कहा जाता है बेटी सरकार बोलता है गवर्नमेंट बेटी पढ़ाओ बेटी पढ़ाओ, बस लेकिन वहाँ पर जंतर मंतर बेटियों को मारा जा रहा है, रिस्पेक्ट नहीं दिया जा रहा है। यही है हमारी सरकार। देखिए रियल में दर्द था विद्यार्थियों का, तस्वीर में दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए तमाम विद्यार्थी हैं, दर्द का इजहार करने के सड़कों पर उतरे हुए हैं। पुलिस को आगे करता है, कहना चाहते हैं कि 17 साल का हमारा उम्र है, अभी 70 बार पेपर लीक हो चुका है। अगर ऐसे ही चलेगा तो आने वाले छात्रों को क्या होगा? अगर प्रदर्शन नहीं होगा तो क्या होगा? आज हम लोग आगे नहीं आएंगे तो अगला हमारी पीढ़ी कौन होगा? देश गुलाम था अंदर। देखिए लोग कहते हैं कि 70 साल आज हम लोग इतना कष्ट करके जा रहे हैं, पेपर लीक हो जाते हैं। 14 से 15 किलो दूर जाते हैं एग्जाम देने, पेपर लीक हो जाता है। घर से हमारे पैसे माँ बाप बहुत बना के देते हैं, लोग समझते नहीं है बात को। हमारे देश का ये हाल होता है, अगर पढ़ा लिखा वोट कम चला रहा और रेपिस्ट क्रिमिनल जितना भी सब सारा देश चला रहा, तुम लोग इस्तीफा दो, तुम लोग से देश नहीं चल रहा। तो हम ही नहीं सुना 70 साल में कांग्रेस ने क्या एक ही है, शिक्षा हमारा अधिकार है और हम अपना अधिकार लेकर रहेंगे। क्या गलत है सर? बिल्कुल सही है। देखिए विद्यार्थियों का दर्द है, शिक्षा इनका अधिकार है और लेकर ही रहेंगे। और विद्यार्थी सड़क पर उतर, इसका मतलब कहीं ना कहीं देश में संकट की घड़ी आने वाली है। तो तमाम नेता को सभी कहना चाहूँगा कम से कम विद्यार्थियों को दर्द समझना चाहिए। मेरा केवल एक नीट वाली ही मुद्दा नहीं है, मेरा केवल एक नीट वाली ही मुद्दा नहीं है। ये हमारे भारत में बिहार में हो रहे एक एग्जाम की धर्मेंद्र प्रधान के शासन काल में एग्जाम सही से ढंग से नहीं हुआ, कहीं न कहीं लीक हुआ, रिजल्ट खराब आए। रिजल्ट जैसे अभी नीट की एग्जाम हुआ, री नीट हुआ, क्यों? आखिर क्यों री नीट करवाने की जरूरत क्यों? री नीट हम नहीं चाहते हैं, हम केवल नीट चाहते हैं। पेपर लीक नहीं होनी चाहिए, शिक्षा हमारा अधिकार है, हम इसको लेकर रहेंगे। और धर्मेंद्र प्रधान की शासनकाल में एक भी पेपर सही से नहीं हुआ। हम चाहते हैं कि धर्मेंद्र प्रधान इस्तीफा दे और अच्छे शिक्षा मंत्री को वहाँ पर बिठाए और अच्छे से पेपर दे।